कैसे हो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज हम इंडियन एक्सप्रेस में एक न्यूज आया है इंडियन ओशन तोरिका, उसके बारे में देखेंगे। सामने जो मैप लगा हुआ है वो किसका किसका मैप है? इंडिया हो गया, श्रीलंका और मालदीव का। तो हम देखते हैं है क्या है, न्यूज में क्यों आया है। देखो अब क्या है, सबसे पहले न्यूज में आने से पहले हम देख लो कि सबका मैप क्या है। इंडिया जो हमारा भारत है यहाँ पर है, श्रीलंका आपका यहाँ पर आ गया, उसके जस्ट नीचे छोटे छोटे जो आइलैंड है ना वो मालदीव है, ठीक है ना। जैसे सपोज करो, अगर उसको जूम करके देखें तो डेट इज आवर इंडिया, ये श्रीलंका एंड दिस इज मालदीव। उसका कैपिटल क्या है? माले है, ठीक है ना। तो मैप क्लियर हो गया कहाँ है। अभी न्यूज में है क्यों? अभी कहाँ पर है? इंडियन ओशन में। यहाँ पर आ गया आपका इंडियन ओशन एंड दिस इज अरेबियन सी, ठीक है ना। अरेबियन सी है यहाँ पर। तब न्यूज में क्यों है उसको देखते हैं। सबसे पहले देखो टोरिका मतलब होता क्या है। जो टोरिका का जो वर्ड है इसका मतलब क्या है, तो इसका जो डिफिनीशन है डिक्शनरी से उठाया गया है, ग्रुप ऑफ 3 पीपल वर्किंग टुगेदर, ठीक है ना। उसको क्या बोलते हैं? टोरिका बोलते हैं, ठीक है। मतलब टोरिका मतलब क्या है कि 3 बंदे जो हैं एक साथ काम कर रहे हैं कोई मीटिंग के लिए, कुछ के लिए, उसको टोरिका बोलते हैं। तो श्योर है कि भारत से भी एक कोई बंदा गया होगा, मालदीव और श्रीलंका से भी गया होगा, राइट। दैट इज द मीनिंग ऑफ टोरिका। तो देखो क्या है आज का न्यूज क्या है। ट्राइलेटरल मीटिंग हेल्ड आफ्टर 6 ईयर, लुक बियॉन्ड मैरीन टाइम सिक्योरिटी। मतलब क्या है ना कि 6 साल बाद एक ट्राइलेटरल मीटिंग हुआ है जिसको टोरिका बोले हैं। किसके किसके बीच में? भारत के बीच में, श्रीलंका के बीच में और मालदीव के बीच में, ठीक है ना। उसका एम क्या है? जो मैरीन टाइम सिक्योरिटी है ना उसे आगे देखना, सिर्फ इस पर ही फोकस मत नहीं करना, आगे जो है उसको भी देखना है, ठीक है ना। अब देखो क्या है, इट वाज द इनिशिएटिव ऑफ अजीत डोवाल। अजीत डोवाल हमारे कौन है? NSA है, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है। जनरली ये क्यों लाया गया है? क्योंकि चाइना का जो एग्रेसिव वे से जो इंडियन ओशन में बढ़ रहा है, जो कॉमन थ्रेट है, सिक्योरिटी थ्रेट सबके लिए बढ़ गया है ना, इसके लिए मेन मोटिव है ये लाना। लेकिन इसके साथ साथ हम लोग क्या देखेंगे? टेररिज्म पर भी देखेंगे। तो अजीत डोवाल का एक इनिशिएटिव था जिसको श्रीलंका के जो डिफेंस सेक्रेटरी है जिनका नाम है कमल गुनारांते, और मालदीव के जो डिफेंस मिनिस्टर है मारिया दीदी, इन तीनों ने एग्री हो गया है, ठीक है ना। तो अगर देखोगे कि क्वाड ग्रुपिंग हुआ था। क्वाड ग्रुपिंग क्या है? जो 4 कंट्रीज का एक ग्रुपिंग है जिसमें आ गया इंडिया, आ गया आपका USA, आ गया जापान, आ गया ऑस्ट्रेलिया, आ गया चाइना को कंटेन करने के लिए। उसके बाद ये ट्राइलेटरल एक मीटिंग हुआ है जिसको इंडियन ओशन टोरिका बोलते हैं, जिसमें कौन कौन है? इंडिया है, मालदीव है एंड श्रीलंका है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि इसका इसका मोटिव क्या है कि जो चाइना का जो एग्रेसिव बिहेवियर है ना उसको इंडो पैसिफिक रीजन में उसको क्या करना है? हमें कंट्रोल करना है, ठीक है ना। दीज आर द मेन मोटिव, ठीक है। अब देखो क्या है कि इसमें 2 कंट्री और है, एक है मॉरिशस हो गया और एक सीशल्स हो गया। ये दोनों ज्वाइन किए हैं लेकिन एज अ ऑब्जर्वर स्टेट, ठीक है ना। ऑब्जर्वर की तरह वो ज्वाइन किए हैं, ठीक है ना। अब देखो इसमें क्या है, सीशल्स क्या है? सीशल्स देखो छोटे से आइलैंड है यहाँ पर, और मॉरिशस आपका यहाँ पर आ गया। और 3 कंट्री कौन कौन सा है? इंडिया हो गया, श्रीलंका हो गया एंड दिस इज मालदीव, ठीक है ना। ये तीनों के बीच में मीटिंग हुआ है लेकिन ये दोनों क्या है? एज अ ऑब्जर्वर क्या किए हैं? उसको ज्वाइन किए हैं, राइट। तो अब देखो क्या है न्यूज में क्या बोल रहा है कि इन अ शिफ्ट फ्रॉम द पास्ट, NSA ऑफ इंडिया, श्रीलंका एंड मालदीव डिसाइडेड आफ्टर देयर इन पर्सन ट्राइलेटरल मीटिंग इन कोलंबो टू ब्रॉड बेस्ड द मैरीटाइम डायलॉग सिक्योरिटी इंक्लूड टेररिज्म, रेडिकलाइजेशन, एक्सट्रीमिज्म, ड्रग्स, आर्म्स, ह्यूमन ट्रैफिक, मनी लॉन्ड्रिंग एंड साइबर सिक्योरिटी। मतलब क्या है ना कि पहले क्या था, पहले जो मीटिंग जो ऑलरेडी पहले हो चुका है, 6 साल बाद हो रहा है, उसमें क्या था कि एक कॉमन एम हमारा होता था कि जो मैरीटाइम सिक्योरिटी है ना उसको प्रोटेक्ट करना है। लेकिन क्या है ना कि अब उसको ट्रांसफॉर्म करके नए नए पॉइंट भी ला दिए हैं इसमें। जैसे टेररिज्म है, आपको पता होगा कि 2-3 साल पहले इसमें श्रीलंका में बॉम्ब अटैक हुआ था। रेडिकलाइजेशन है, इसको भी फोकस करना है। एक्सट्रीमिज्म है, ड्रग्स है, आर्म्स एंड ह्यूमन ट्रैफिकिंग है, उसको फोकस करना है। मनी लॉन्ड्रिंग है, उसको फोकस करना है। साइबर सिक्योरिटी, मतलब दीज आर द न्यू डायमेंशन, उसको क्या है उसमें हम ऐड कर दिए हैं। पहले मैरीन टाइम सिक्योरिटी था सिर्फ, लेकिन अब क्या है नए नए को ऐड कर दिए हैं कि इस सब जो एरिया है इसमें हम फोकस करेंगे, इसमें हम आगे बात बढ़ाएंगे, काम करेंगे, ओके। तो देखो क्या बोल रहा है कि सबसे पहले 6 साल बाद हो रहा है। इससे पहले ऑलरेडी है ना 3 बार मीटिंग हो चुका है। एक मालदीव में हुआ था 2011 में, सेकेंड मीटिंग हुआ था 2013 में श्रीलंका में, और थर्ड हुआ था इंडिया में मार्च में।
ठीक है ना। लेकिन अभी जो मीटिंग हो रहा है वो क्या है ना, वर्चुअल मीटिंग होगा कोविड-19 के कारण, ठीक है ना। तो सबसे पहले हमने ऑलरेडी देख चुका है कि दीज आर द इनिशिएटिव ऑफ अजित डोभाल, ठीक है ना। उसका एक जो हम लोग अलग अलग डायमेंशन देखे हैं, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, एक्सट्रीमिज्म, रेडिकलाइजेशन, दीज आर द फैक्टर। लेकिन कॉमन फैक्टर क्या है? कॉमन फैक्टर है चाइना को कंटेन करना है हमें, ठीक है ना। तो उसमें ऑलरेडी हम सब देख चुके हैं, जिसके कारण मारिया दीदी जो है उनके साथ और गुनरा रांटे जो है श्रीलंका के डिफेंस सेक्रेटरी, उनके साथ मीटिंग हुआ है। ओके, तो अब देखो क्या है, दे डिस्कस मैरीन टाइम सिक्योरिटी, मैरीन टाइम डोमेन अवेयरनेस एंड इलीगल मैरीन टाइम एक्टिविटीज। ये जो तीन एरिया है ना उसको फोकस किया है। मैरीन टाइम सिक्योरिटी हो गया, मैरीन टाइम डोमेन हो गया एंड इलीगल मैरीन टाइम एक्टिविटीज हो गया। अब उन्होंने डिसाइड किया कि हम लोग क्या है ना कि हम लोग ट्वाइस ए ईयर मीट करेंगे, ठीक है ना। दे विल मीट ट्वाइस ए ईयर, समझ रहे हो। पहले हम 6 साल के बाद हो रहा है, लेकिन उसको उन्होंने बोला है कि हम लोग क्या करेंगे, साल में 2 बार कम से कम मिलेंगे ही मिलेंगे। और क्या है कि डिस्कस म्यूचुअल कोऑपरेशन इन द एरिया ऑफ मैरीन टाइम डोमेन अवेयरनेस, उसको करेंगे। ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस होता है, कभी कभी होता है ना कि डिजास्टर रिलीफ, सुनामी आ गया तो कभी किसी बोट वगैरह डूब जाते हैं, तो इस सब को हम देखेंगे। साथ में ज्वाइंट एक्सरसाइज करेंगे, कैपेसिटी बिल्डिंग होगा। उसके बाद मैरीन टाइम सिक्योरिटी के लिए और थ्रेट के लिए काम करेंगे। जो चाइना का एग्रेसिव अप्रोच आ रहा है, खासकर साउथ चाइना सी में देखा गया है, धीरे धीरे अपना बेस बना रहा है इंडियन ओशन में। मैरीन पोल्यूशन जो हो रहा है, मैरीन टाइम जो अंडर वाटर हेरिटेज है उसको हम बचाएंगे। मैरीन जो पोल्यूशन है, समुद्र में जो पोल्यूशन हो रहा है उसको हम बचाएंगे। दीज आर द फैक्टर, ठीक है ना। अब क्या है कि न्यू दिल्ली वांट्स ऑल द नेबरिंग मैरीन टाइम नेबर्स टू बी ऑन द सेम पेज ऑन द इशू ऑफ बीजिंग असर्टिव एंड प्रोएक्टिव एक्शन ऑन इंडियन ओशन रीजन। हमने क्या बोला कि मेन मोटिव क्या है कि चाइना को कंटेन करना। बाकी जो पढ़े हैं हम वो दीज आर द अनदर मोटिव, ठीक है ना। लेकिन मेन क्या है कि चाइना का जो एग्रेसिव वे है, उसका जो इंडियन ओशन में आकर अपने जो दबदबा बना रहा है, उसे क्या करना है, उसे हमें कंट्रोल करना है, ठीक है ना। तो ये न्यूज़ था इंडियन एक्सप्रेस का। चलिए फिर से देख लेते हैं क्या है कि इंडियन ओशन ट्राइका क्या है। ट्राइका आपको पता लग गया कौन है, उसमें 3 कंट्रीज कौन है भी पता लग गया। 2 ऑब्जर्वर स्टेट कौन कौन है, मालदीव है एंड सिशल्स है, वो भी पता लग गया हमें, ठीक है। उसके बाद इससे पहले 3 मीटिंग ऑलरेडी हो चुके हैं, अभी ये चौथा मीटिंग है 6 साल के बाद। लेकिन इन लोगों ने क्या करा है कि हम लोग मतलब हम लोग साल में 2 बार कम से कम मिलेंगे ही मिलेंगे। उसके बाद क्या है कि इन लोगों का एम क्या है, चाइना को कंटेन करना है, साथ में ह्यूमन ट्रैफिकिंग हो गया, रेडिकलाइजेशन हो गया, जो ओशन का जो पोल्यूशन है उसको कंट्रोल करना है, हेरिटेज को प्रोटेक्ट करना है। तो दीज आर द फैक्टर। तो इसलिए इस न्यूज़ था। इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद। आप अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।